क्या होगा जब मिर्ची पटाखे को आसमान में ले जाकर फोड़ा जाए। जी हाँ गाइस, आसमान में ले जाकर इस एक्सपेरिमेंट को किया क्रेजी XYZ ने। तो इस वीडियो का क्रेडिट उन्हीं को जाता है। सबसे पहले पटाखों को रस्सी की मदद से ड्रोन में बांध देते हैं। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले हे भगवान, जो लोग भी मेरे वीडियो को देख रहे हैं उसके माता पिता को दुनिया की हर एक खुशी देना। आप लोग उन्हीं को सब्सक्राइब करते हो जो माँ की कसम देता है और मोबाइल को टूटने फूटने की बात करता है। मुझे अपना छोटा भाई समझ के वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और एक प्यारा सा कमेंट जरूर कीजिएगा।